कुछ कथाएं समय के पन्नों पर नहीं लिखी जाती, वे राख में दबे हुए अंगारों पर लिखी जाती। जब हवाएं तेज होती हैं तो वे अंगारे फिर से धधक उठते हैं। जौहर ऐसी ही एक कथा है। यह महाकाव्य नहीं, एक ज्वलंत सत्य है। एक ऐसी ज्वाला जो आत्मसम्मान की रक्षा के लिए उठी थी और जिसकी तपिश आज भी इतिहास को जीवित रखती है। नमस्कार, आज मैं आपके सामने उपस्थित हूं महाकवि श्याम नारायण पांडे जी की कालजयी रचना जौहर की दूसरी चिंगारी लेकर। यह सिर्फ कविता नहीं, यह चित्तौड़ की माटी में गूंजती रणभेरी है। वह करुण पुकार है जो आज भी हवाओं में बहती है। यह कथा है त्याग की, बलिदान की और उस क्षण की जब जीवन से भी अधिक मूल्यवान था आत्मसम्मान। कथा शुरू होती है एक पुजारी और एक पथिक की वार्तालाप से। वह पुजारी चार धाम का यात्री नहीं, वह चित्तौड़ की पुण्यभूमि का याची है। उसके लिए चित्तौड़ ही प्रयाग है, चित्तौड़ ही काशी है, क्योंकि यह वह भूमि है जहां वीरता पूजी जाती है और आत्मसम्मान के लिए मृत्यु को भी वरण किया जाता है। यह कहानी नहीं, यह एक संकल्प है। वह संकल्प जिसने रानी पद्मिनी और उनकी सहेलियों को अग्निकुंड की ओर बढ़ने पर विवश नहीं बल्कि गर्वित किया। दिल्ली का सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी पद्मिनी के रूप और यश की गाथा सुनकर व्याकुल हो गया और वह अपने छल और शक्ति के साथ मेवाड़ की ओर आगे बढ़ा। और फिर वह भोर आई जब सूरज की पहली किरणें मेवाड़ की दीवारों पर पड़ी और घोड़ों की टापों से धरती थरथरा उठी। वो भोर साधारण नहीं थी। हवा में एक विचित्र सी नमी थी, जैसे किसी अनहोनी की आहट। मेवाड़ की वसुंधरा अभी रात के आंचल में लिपटी थी और उधर से एक अशुभ संकेत धीरे धीरे पांव पसार रहा था। पर चित्तौड़ अभी भी अडिग था, अपने गौरव पर अडिग। वह भोर केवल एक दिन की शुरुआत नहीं थी, वह एक युग का अंतिम प्रभात था। आग लिखी जाने वाली थी, चिंगारी फूंक दी गई थी। यह केवल कविता नहीं, यह इतिहास की धधकती राख से उठती एक पुकार है। आइए प्रवेश करते हैं जौहर की दूसरी चिंगारी में। निसी चली जा रही थी काली, प्राची में फैली थी लाली, बिहगों के कलरव करने से थी गूंज रही डाली डाली। सरसी रूह ने लोचन खोले, धीरे धीरे तरुदल डोले, फेरी दे दे कर फूलों पर गुन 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 भंवरे बोले। सहसा घूंघट कर दूर हंसी, सोने की हंसी उषा रानी, मिल मिल लहरों के नर्तन से चंचल सरिता सरका पानी। मारुत ने मुंह से फूंक दिया, बुझ गए दीप नभतारों के। मारुत ने मुंह से फूंक दिया, बुझ गए दीप नभतारों के। कुसुमित कलियों से हंसने को मन ललचे मधुप कुमारों के। रवि ने वातायन से झांका, धीरे से रथ अपना हाका। तमके पर्दों को फेंक सजग, जगने किरणों से तन ढाका। दिनकर कर से चमचम बिखरे, भैरव तम हास कटारों के। दिनकर कर से चमचम बिखरे, भैरव तम हास कटारों के। चमके कुंतल भाले बरछे, दम के पानी तलवारों के। फैली न अभी थी प्रात ज्योति, आंखें न खुली थी मानव की। फैली न अभी थी प्रात ज्योति, आंखें न खुली थी मानव की। तब तक अनीकिनी आधम की, उस रूप लालची दानों की। क्षण खनी जा रही थी अवनी, घोड़ों की टप टप टापों से। क्षण खनी जा रही थी अवनी, घोड़ों की टप टप टापों से। क्षण दबी जा रही थी अवनी, रणमत्त मतंग कलापों से। भीषण तोपों के आरव से पर्दे फटते थे कानों के। भीषण तोपों के आरव से पर्दे फटते थे कानों के। सुन सुन मारू बाजों के रव तनते थे बच्च जवानों के। जग कांप रहा था बार बार अरिके निर्दय हथियारों से। जग कांप रहा था बार बार अरिके निर्दय हथियारों से। थल हाँफ रहा था बार बार है गज गर्जन हुंकारों से। भू भगी जा रही थी नभ पर, भू भगी जा रही थी नभ पर, भय से बैरी तलवारों के। नभ छिपा जा रहा था रज में, डर से अरिक्रूर कटारों के। कोलाहल हुंकृत बार बार आई वीरों के कानों में। कोलाहल हुंकृत बार बार आई वीरों के कानों में। बापा रावल की तलवारें बंदी रह न सकी म्यानों में। घुड़सारों से घोड़े निकले, हथसारों से हाथी निकले।
घुड़सारों से घोड़े निकले, हथसारों से हाथी निकले, प्राणों पर खेल कृपाण लिए, गढ़ से सैनिक साथी निकले। बल अरि काले काले कुंतल, विकराल ढाल ढाले निकले। बल अरि काले काले कुंतल, विकराल ढाल ढाले निकले। वैरी वर्षी ने वैरी भाले भाले निकले। है पांख लगाकर उड़ा दिए नभ पर सामंत संवारों ने, जंगी गज बढ़ा दिए आगे अंकुश के कठिन प्रहारों ने। फिर कोलाहल के बीच तुरंत खुल गया किले का सिंह द्वार। फिर कोलाहल के बीच तुरंत खुल गया किले का सिंह द्वार। हूं कर निकल पड़े योद्धा, धाए ले ले कुंतल कटार। बोले जय जय हरब्याली की, बोले जय काल कपाली की, बोले जय गढ़ की काली की, बोले जय खप्पर वाली की। खर कर वालों की जय बोले, दुर्जय ढालों की जय बोले, खंजर फालों की जय बोले, बरछे भालों की जय बोले। खरकर वालों की जय बोले, दुर्जय ढालों की जय बोले, खंजर फालों की जय बोले, बरछे भालों की जय बोले। बज उठी भयंकर रणभेरी, सावन घन से धौंसे गाजे। बज उठी भयंकर रणभेरी, सावन घन से धौंसे गाजे। बाजे तड़तड़ रण के डंके, घन घन घनन मारू बाजे। पलकों में बलती चिनगारी, कर में नंगी करवाल लिए। पलकों में बलती चिनगारी, कर में नंगी करवाल लिए। बैरी सेना पर टूट पड़े, हर तांडव के स्वर ताल लिए। भैरव वन में दावा नलसम, खग दल में बर्बर वाज सदृश। अरि कठिन व्यूह में घुसे वीर, मृगराजी में मृगराज सदृश। आंखों से आग बरसती थी, आंखों से आग बरसती थी भौं तनी कमानों सी। आंखों से आग बरसती थी भौं तनी कमानों सी। सांसों में गति आंधी की थी, चितमन थी प्रखर कृपानों सी। तलवार गिरी बैरी सिर पर, धड़ से सिर गिरा अलग जाकर। गिर पड़ा वही धड़ असिका जब, भिन गया गरल रगरग जाकर। गज से घोड़े पर कूद पड़ा, कोई बरछे की नोक तान। गज से घोड़े पर कूद पड़ा, कोई बरछे की नोक तान। कटी टूट गई काठी टूटी, पड़ गया वहीं घोड़ा उतान। गजदल के गिरहौदे टूटे, गजदल के गिरहौदे टूटे, है दल के भी मस्तक फूटे। बरछों ने गोभ दिए छरछर, सोड़ित के फव्वारे छूटे। लड़ते सवार पर लहराकर, लड़ते सवार पर लहराकर, खर असिका लक्ष्य अचूक हुआ। कट गया सवार गिरा भू पर, घोड़ा गिरकर दो टूक हुआ। क्षण हाथी से हाथी का रण, क्षण घोड़ों से घोड़ों का रण। क्षण हाथी से हाथी का रण, क्षण घोड़ों से घोड़ों का रण। हथियार हाथ से छूट गिरे, क्षण कोड़ों से कोड़ों का रण। क्षण भर तलवारों का संगर, क्षण भर किलकारों का संगर। क्षण भर हुंकारों का संगर, क्षण भर हथियारों का संगर। कट कट कर बही कटार बही, खरसोड़ित में तलवार बही। घुस गए कलेजों में खंजर, अविराम रक्त की धार बही। सुन नाद जुझारू के भैरव, सुन नाद जुझारू के भैरव, थी कांप रही थी अवनी थरथर। सुन नाद जुझारू के भैरव, थी कांप रही अवनी थरथर। घावों से निर्झर के समान, बहता था गरम रुधिर झरझर। बरछों की चोट लगी सिर पर, तलवार हाथ से छूट पड़ी। बरछों की चोट लगी सिर पर, तलवार हाथ से छूट पड़ी। हो गए लाल पट भीग भीग, सोड़ित की धारा फूट पड़ी। रावल दल का यह हाल देख, वैरी दल संगर छोड़ भगा। रावल दल का यह हाल देख, वैरी दल संगर छोड़ भगा। हाथों के खंजर फेंक फेंक, खिलजी से नाता तोड़ भगा। सेनप के डर से रुके वीर, पर कांप रहे थे बार बार। डट गए तान संगीन तुरत, पर हाँफ रहे थे वे अपार। खूंखार भेड़ियों के समान, भट अरि भेड़ों पर टूट पड़े। खूंखार भेड़ियों के समान, भट अरि भेड़ों पर टूट पड़े। अवसर न दिया असी लेने का, अवसर न दिया असी लेने का। सत सत विद्युत से छूट पड़े। लग गए काटने बैरी सिर अपनी तीखी तलवारों से। लग गए काटने बैरी सिर अपनी तीखी तलवारों से। लग गए पाटने युद्ध स्थल, बरछों से कुंत कटारों से। अरे हृदय रक्त का खप्पर पी, अरे हृदय रक्त का खप्पर पी। थी तरज रही क्षण क्षण काली, दाढ़ों में दबा दबा तन, वह घूम रही थी मतवाली। चुपचाप किसी ने भोंक दिया, उर आर पार कर गया छुरा। चुपचाप किसी ने भोंक दिया, उर आर पार कर गया छुरा। झटके से उसे निकाल लिया, अरे सोनित से भर गया छुरा।
है सिर उतार गजदल बिदार, अरे तन दो टुकड़े टुकड़े करती, तलवार चिता सी बलती थी रक्त महासागर तरती। रुख उधर किया मैदान साफ, रुख इधर किया मैदान साफ, मेवाड़ देश के वीरों ने रुख जिधर किया मैदान साफ। बैरी सेना ने जान लिया रण में बच सकते प्राण ने अब, बैरी सेना ने जान लिया रण में बच सकते प्राण ने अब, संगर के बीच खड़ा क्षण भर रहने देगा मेवाड़ ने अब। भय से सेनानी भग निकले घोड़े भागे हाथी भागे, भय से सेनानी भग निकले घोड़े भागे हाथी भागे, पैदल सबके पहले भागे खिलजी के सब साथी भागे। तन में सोणित मुख में कालिख खिलजी हाथी पर चढ़ भागा, तन में सोणित मुख में कालिख खिलजी हाथी पर चढ़ भागा, चित्तौड़ बिरसूगढ़ से लड़ मानो दिल्ली का गढ़ भागा। ललकार किया पीछा अरिका फिर खड़े हो गए धीर वीर, ललकार किया पीछा अरिका फिर खड़े हो गए धीर वीर, क्षण क्षण गरजे क्षण क्षण तरजे रव उठता मारुत चीर चीर। कर कर झंडे का अभिवादन नर नाहरगढ़ की ओर चले, कर कर झंडे का अभिवादन नर नाहरगढ़ की ओर चले, अपने शरीर के घावों पर कर कर आंखों की कोर चले। अंतर में जय उल्लास लिए गढ़ के भीतर आ गए वीर, अंतर में जय उल्लास लिए गढ़ के भीतर आ गए वीर, माला पहनाने को उनको हो रही युवतियां थीं अधीर। मंगल के गीत मधुर गाकर सामोद पिन्हाए विजय हार, मंगल के गीत मधुर गाकर सामोद पिन्हाए विजय हार, चंदन अक्षत से पूजा की पुलक आरती बार बार। सब देख रहे थे वीरों को आंखों में भर भर प्रेम नीर, अब सूख रहे थे स्वेद बिंदु पंखा झलता संध्या समीर। पश्चिम की ओर दिवाकर भी धीरे धीरे रथ हाँक रहा, पश्चिम की ओर दिवाकर भी धीरे धीरे रथ हाँक रहा, धावों की ओर प्रतीची के वातायन से था झांक रहा। नभ पर आकर रजनीपति भी यह दृश्य देखता था अधीर, नभ पर आकर रजनीपति भी यह दृश्य देखता था अधीर। ओसों के मिसबह बह जाते तर तर पत्तों पर नयन नीर, पथिक भगा दिल्ली बैरी पर काम पिपासा बनी रही। पुजारी बोला पथिक से कि पथिक भगा दिल्ली बैरी, भगा दिल्ली बैरी पर काम पिपासा बनी रही, पथिक भगा दिल्ली बैरी पर काम पिपासा बनी रही। प्रेम मिखारी था पर उसकी रावल पर भ्रू तनी रही, पथिक पद्मिनी रूप ज्वाल में जलता था वह मतवाला, पद्मिनी रूप ज्वाल में जलता था वह मतवाला, उसे भुलाने को कामी वह पीता था भर भर मधु प्याला। कभी स्वप्न में हंस पड़ता था कभी स्वप्न में गाता था, कभी स्वप्न में हंस पड़ता था कभी स्वप्न में गाता था, कभी चौंक कर उड़ जाता था रो रो अश्रु बहाता था। कभी स्वप्न में हंस पड़ता था कभी स्वप्न में गाता था, कभी स्वप्न में हंस पड़ता था कभी स्वप्न में गाता था, कभी चौंक कर उड़ जाता था रो रो अश्रु बहाता था। हंसकर बोला पथिक व्रती से क्या फिर इसके बाद हुआ, अपनी पहली असफलता पर क्या उसको उन्माद हुआ। यदि सचमुच उन्माद हुआ तो कहो कथा संक्षेप न हो, यदि सचमुच उन्माद हुआ तो कहो कथा संक्षेप न हो। नग्न चित्र हो तथ्य सरल हो साधु भाव का लेप न हो। हंसा पुजारी हंसते ही उन्मीदी का उन्माद कहा, हंसा पुजारी हंसते ही उन्मीदी का उन्माद कहा। सुंदरियों की कही कहानी खिलजी चिर संवाद कहा। खिलजी के हालत और हालात को बयां करेगी अगली चिंगारी। धैर्य के साथ सुनने के लिए धन्यवाद। यदि कविता पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। आप लोगों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।